आज हम फिर से लौटे नई एक्सपेरिमेंट और नई वीडियो के साथ। तो गुजर आज का एक्सपेरिमेंट कुछ ऐसा, तो गुजर आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये एक ब्लूटूथ स्पीकर। तो गुजर क्या होगा अगर इसको आपने नॉर्मली बजाया होगा, लेकिन गुजर क्या होगा अगर इसको 180 फीट नीचे कुएं के अंदर बजाए। तो गुजर देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास है एक बोरवेल। तो इस बोरवेल के अंदर इस रस्सी बांध कर इस स्पीकर ब्लूटूथ को इसके अंदर बजाया, इसके अंदर डाल देंगे। और मेरे पास है यहाँ पर मोबाइल, इसकी मदद से मैं इस स्पीकर को बजाऊंगा। और करते स्टार्ट, आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो इसको डालने से पहले मैं इस लोहे की वायर से बांध देता हूँ। फिर मैंने वायर की मदद से इस स्पीकर को बांध दिया। अब इसको डालते हैं इसके अंदर। यहाँ पर मैंने इस कुएं के अंदर डाल दिया इसको, और मैंने बांध दिया इस पोल से, ताकि कचरे ये भी इसके अंदर होता है आपको मालूम है पानी, और स्पीकर अंदर जाएगा तो खराब ही होगा। तो कचरे अब करते हैं इस स्पीकर को म्यूजिक स्पीकर के अंदर स्टार्ट। No battery, please charge. तो गचर कंपनी तो कहती है कि 200 फीट तक ये इसका ब्लूटूथ कनेक्शन रह जाता है। क्या पता गचर ये 180 फीट तक ही जाने से पहले ही गचर बीच बीच में ये कुछ बोल देता गचर, मतलब कि इसका कनेक्शन कट जाता है। मतलब कि अंदर है ना, इसलिए लंबा ऐसे तो दूर होता तो हो जाता, लेकिन गचर अब बीच बीच में अटक रहा है। जैसे देखो, ये देखो, ये देखो। तो गुजर आपने देखा कि किस तरीके से इसके अंदर आवाज आ रही है। अब निकलते इसको बाहर और फिर बजाते हैं, देखते क्या हुआ है। तो गजर हमारा ये ब्लूटूथ स्पीकर बाहर आ चुका है। देखते हैं बाहर से बजाते, देखते हैं गजर कैसा बजता है। तो गजर आपने देखा कि हमारे ब्लूटूथ स्पीकर को कुएं के अंदर बजाने पर कैसी आवाज़ आई। तो गजर बाहर तो सही ऐसी आती है, लेकिन अंदर से थोड़ी थोड़ी मोटी मोटी आवाज़ आ रही थी। मतलब कि गजर ना वो लाउड स्पीकर नहीं बोलता, उस तरीके से गजर कुछ बोल रहा था, आवाज़ आ रही थी। तो गजर प्लीज़ आपको वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। ऐसे धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।